स्टूडेंट्स, वेलकम टू ओरिजिनल एजुकेशन। आज मैं आपके लिए न्यू जॉब की अपडेट लेंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। असम रिफल्स रिक्वायरमेंट 2018 टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन की आपकी वैकेंसी है स्टूडेंट्स। असम रिफल्स हैज इनवाइटेड ऑनलाइन एप्लीकेशंस फ्रॉम क्वालिफाइड कैंडिडेट्स फॉर द पोस्ट ऑफ टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन की आपकी वैकेंसी है स्टूडेंट्स। द कैंडिडेट्स विल बी सेलेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ परफॉर्मेंस इन रिटन टेस्ट एंड और इंटरव्यू। पहले आपका रिटन एग्जामिनेशन लिया जाएगा, उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू भी होगा स्टूडेंट्स, देन आपका इस वैकेंसी में सिलेक्शन होगा। द टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज इज 749 है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 749 है स्टूडेंट्स। द एप्लीकेशंस हैव टू बी सबमिटेड ऑनलाइन। आपकी एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिट होगी ऑन द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ असम रिफल्स। इस जॉब से रिलेटेड आपको सारी जानकारी पीडीएफ में अवेलेबल हो जाएगी स्टूडेंट्स। आपको इस वेबसाइट पर जाना है www.assamrifles.government.in। इस वेबसाइट पर जाकर आप पीडीएफ ओपन कर सकते हैं। आपको सारी जानकारी इस जॉब से रिलेटेड पीडीएफ में मिल जाएंगी। आपकी सारी क्वेरीज पीडीएफ में सॉल्व हो जाएंगी। पीडीएफ ओपन हो रहा है, पीडीएफ इंग्लिश में अवेलेबल है स्टूडेंट्स। प्लीज़ पीडीएफ पूरा पढ़िए, पूरी जानकारी प्राप्त कीजिए, देन आप इस वैकेंसी में अप्लाई कीजिए। ओके स्टूडेंट्स, पीडीएफ आपका पढ़ना बहुत ज़रूरी है। पीडीएफ में आपकी वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी दी जाती है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर वैकेंसी डिटेल्स मेंशन की गई है। टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन की आपकी वैकेंसी है 749। आपकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है। यूआर SC ST कैंडिडेट्स, OBC कैंडिडेट्स एंड एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स, सारी कैटेगरी के लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 749 है। पे स्केल यहाँ पर मेंशन किया गया है स्टूडेंट्स। पे स्केल एंड अदर अलाउंस विल बी एज एडमिसिबल टू द असम रिफल्स पर्सनल। रीड नोटिफिकेशन फॉर मोर डिटेल्स। आपको यहाँ पर पे स्केल मेंशन नहीं किया गया स्टूडेंट्स। कहा जाता है कि आपको यहाँ पर कहा जा रहा है आपको नोटिफिकेशन आप पूरा पढ़िए। आपको जो भी पे स्केल होगा, जो भी सैलरी होगी, जो भी सैलरी से रिलेटेड आपको अलाउंस भी दिए जाएंगे, वो सारा कुछ आपका पीडीएफ में मेंशन किया गया है, इसलिए आपको पीडीएफ पूरा पढ़ना पड़ेगा स्टूडेंट्स। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर मेंशन किया गया है। रीड नोटिफिकेशन फॉर मोर डिटेल्स। आपको पीडीएफ पढ़ना पड़ेगा ताकि आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पता चल सके स्टूडेंट्स। इस वैकेंसी में असम रिफल्स में डिफरेंट वैकेंसीज हैं। इलेक्ट्रीशियन की है, वेल्डर की है, फिल्टर की है, स्टाफ एंड नर्स की है, इंजीनियर की वैकेंसी है। बहुत सारी वैकेंसीज है स्टूडेंट्स, एंड सारी वैकेंसीज के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन की उनको नीड है, इसीलिए यहाँ पर मेंशन नहीं की गई स्टूडेंट्स। पर आप पीडीएफ ओपन करेंगे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि डिफरेंट वैकेंसीज के लिए कितनी क्वालिफिकेशन चाहिए और आप किस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। उस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करेंगे एंड आप अपनी क्वालिफिकेशन वहाँ पर पीडीएफ में चेकआउट कर सकते हैं, देन आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई एज पर असम रिफल्स रूल्स। रीड नोटिफिकेशन फॉर मोर डिटेल्स। जैसा कि मैंने कहा स्टूडेंट्स, आपकी डिफरेंट वैकेंसीज हैं। वेल्डर, फिल्टर, इलेक्ट्रीशियन, इंजीनियर, नर्स एंड स्टाफ, डिफरेंट वैकेंसीज हैं। क्लर्क की भी आपकी वैकेंसी है, तो उस वैकेंसीज के अकॉर्डिंग आपकी एज लिमिट वहाँ पर डिसाइड की गई है। आपको पीडीएफ पूरा पढ़ना पड़ेगा। डिफरेंट वैकेंसीज के अकॉर्डिंग आपकी डिफरेंट एज लिमिट भी वहाँ पर लिखी गई है। ओके स्टूडेंट्स, एप्लीकेशन भी आपको यहाँ पर मेंशन की गई है। फॉर ग्रुप बी पोस्ट के लिए ₹200 एप्लीकेशन फ़ी है। फॉर ग्रुप सी पोस्ट के लिए ₹100 एप्लीकेशन फ़ी है। पे द एग्जामिनेशन फ़ी थ्रू डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग और पे ऑफलाइन थ्रू ई चालान के ज़रिए आप अपनी एप्लीकेशन फ़ी सबमिट कर सकते हैं। आपको जो भी पेमेंट मेथड सूट करता है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग, आप उसको यूज़ करके अपनी एप्लीकेशन फी सबमिट कर सकते हैं। एंड एज रिलैक्सेशन आपको ऑब्वियसली दिया जाएगा स्टूडेंट्स। SC एंड ST कैटेगरी से जो स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं उनको 5 इयर्स का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एंड OBC अदर बैकवर्ड क्लास से जो कैंडिडेट्स बिलोंग करते हैं उनको 3 इयर्स का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एंड एक्स सर्विसमैन जो यूआर कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं उनको 3 इयर्स का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एंड एक्स सर्विसमैन जो OBC कैटेगरी से बिलोंग करते हैं कैंडिडेट्स उनको 6 इयर्स का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एंड एक्स सर्विसमैन जो SC या फिर SC ST कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको 8 इयर्स का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स,
बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया असम राइफल्स में बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं, डिफरेंट वैकेंसीज़ हैं एंड डिफरेंट स्टेट में आपकी ये वैकेंसीज़ निकली हुई हैं। आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो, आप चाहे उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हो, नागालैंड से, मिज़ोरम से, मेघालय से, मध्य प्रदेश से, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो, आप अपना PDF चेकआउट कीजिए, आप अपनी वैकेंसी चेकआउट कीजिए किसके लिए आप अवेलेबल हैं एंड आप अपना स्टेट चेकआउट कीजिए कि आपके स्टेट में आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपकी पोस्ट है कि नहीं है और कितनी पोस्ट हैं। आपको सारी जानकारी PDF में मिली हुई है। आप अपने स्टेट एंड वैकेंसी एंड क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप अपना फॉर्म सबमिट कीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, एंड एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ स्टूडेंट्स, PWD जो फिजिकल हैंडीकैप स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर नहीं है, ना ही आपकी वैकेंसी के लिए वहाँ पर नीड है। ओके स्टूडेंट्स, UR कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, OBC कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, SC कैंडिडेट्स एंड ST कैंडिडेट्स एंड एक्स सर्विस मैन कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। फिजिकली हैंडीकैप स्टूडेंट्स आप अप्लाई नहीं कर सकते इस वैकेंसी के लिए। एंड स्टूडेंट्स आपकी लास्ट डेट यहाँ पर मेंशन की गई है 14 जनवरी 2019। 14 जनवरी 2019 आपकी लास्ट डेट है, उससे पहले आपको अप्लाई करना है। एंड PDF पूरा पढ़िएगा स्टूडेंट्स, www.assamrifles.government.in इस वेबसाइट पर जाकर PDF इंग्लिश में अवेलेबल है, चेकआउट कीजिए स्टूडेंट्स। PDF केयरफुली पढ़िएगा स्टूडेंट्स, आपकी सारी जानकारी PDF में अवेलेबल होती है। प्लीज़ PDF पूरा पढ़िए स्टूडेंट्स, देन आप अपनी एप्लीकेशन सबमिट कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए स्टूडेंट्स, शेयर कीजिए उन स्टूडेंट्स तक, उन फ्रेंड्स तक जिन्हें मेरी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं न्यूली जॉब से रिलेटेड वीडियोस आपको प्रोवाइड कराती रहूं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।